मतदाता जागरूकता अभियान के अंतर्गत स्वीप अम्मा की आवाज़ के आयोजन में 50 से 60 वर्ष की अम्मा ने बांधा समा, गाया मतदाता गीत। डिंडोरी जिले के डेम घाट पर स्वीप प्लान के मतदाता जागरूकता अभियान के अंतर्गत सीईओ जिला पंचायत में नोडल अधिकारी सुश्री विमलेश सिंह के कुशल मार्गदर्शन में मां नर्मदा तट पर स्वीप अम्मा की आवाज़ के माध्यम से 50 से 60 वर्ष की बुजुर्ग महिलाओं ने स्वीप अम्मा की आवाज़ के जरिए 17/11/2023 को होने वाले विधानसभा के चुनाव में अधिक से अधिक मतदान करने लेकर गीतों के माध्यम से जनता से की गई अपील। नर्मदा तट पर लगी दर्शकों की भीड़ स्वीप अम्मा की आवाज़ की तारीफ करते हुए मतदान गीतों का आनंद लिया। नोडल अधिकारी सुश्री विमलेश सिंह एवं महिलाओं ने लगाए नारे, सारे काम छोड़ दो, सबसे पहले वोट दो। चुनाव को लेकर महिलाओं ने काफ़ी उत्साह देखा गया। Thank you.